दोस्तों, कुछ छोटी मोटी बीमारियां ऐसी हैं जो आम तौर पर हर किसी को हो ही जाती हैं, जिनमें है खांसी, बलगम और सर्दी से बुखार का हो जाना। लेकिन इन सभी बीमारियों के लिए हम सबसे पहले कफ सिरप लेते हैं, जो कि बार बार लेने से हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। इसलिए हम सभी को घरेलू उपायों की मदद लेनी चाहिए, जिससे हमारी सेहत को कोई नुकसान भी ना पहुंचे और बीमारी भी ठीक हो जाए। जी हाँ दोस्तों, उसी के बारे में आज मैं आप सभी को जानकारी दूंगा। सबसे पहले जो नुस्खा है वो है, आप लोगों को अगर बलगम हो चुका है या खांसी है तो उसके लिए आप सभी सूखे आंवले और मुलेठी का चूर्ण खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लें। इससे आपको बहुत ही असरदार फायदे मिलेंगे। दूसरा है, आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद डालकर दिन में 2 बार इसका सेवन करना है। इससे भी आपकी खांसी और बलगम की समस्या बिल्कुल खत्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तीसरा उपाय है, आधा चम्मच शहद में दालचीनी पाउडर मिलाकर सेवन करें। इससे आपकी खांसी की जितनी भी समस्या है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। दोस्तों, चौथा उपाय है, तुलसी के पत्ते की चाय पीने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है, क्योंकि तुलसी के पत्तों में ऐसे तत्व पाए गए हैं जो कि आपकी खांसी को ठीक करने में बहुत मददगार हैं। पांचवा उपाय है, गर्म पानी में काली मिर्च के 2 दाने डालकर गरारे करें। जी हाँ दोस्तों, इसको पीना नहीं है, इसका आपको गरारे करने हैं। इससे आपकी खांसी की और गले से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वो बिल्कुल खत्म हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, ये थे कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे जिनसे आप अपनी खांसी, बलगम और सर दर्द वगैरह जितनी भी छोटी मोटी परेशानियां हैं उनको बिल्कुल ख़त्म कर पाएंगे। आप आने वाली और भी महत्वपूर्ण जानकारियों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।